दोस्तों शंखनाद स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। ओम पंचजन्याय विद्महे पद्मगर्भाय धीमहि तन्नो शंख प्रचोदयात्। दोस्तों शंख ध्वनि और शंख मंत्र के साथ हम इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं। दोस्तों मैं आज आपको शंख ध्वनि की अगली स्टेप सिखाने जा रहा हूँ। ये स्टेप ऐसी स्टेप है जो आप सबके लिए नई होंगी। दोस्तों आज हम नई स्टेप सीखने से पहले थोड़ा कुछ बातें ऐसी होती है दोस्तों की हर बार बताना जरूरी होता है, इसलिए कि जो नए लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं, पहली बार आए हैं, जो पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, उनको शंख हमारे चैनल के बारे में पता होना बहुत जरूरी है कि हम इस शंखनाद स्टूडियो के माध्यम से आपको क्या बताना चाहते, किस तरह से बताना चाहते, किसका बारे में हमारा चैनल है, हमारा उद्देश्य क्या है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, शंखनाद स्टूडियो का उद्देश्य ये है कि शंख के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी लोगों तक पहुंचे, उनको उसके बारे में पता चले कि शंख के जो महत्व है, उसके उपयोग, उसके रहस्य। दोस्तों मैं आज आपको शंख ध्वनि की अगली स्टेप सिखाने जा रहा हूँ। ये अगली स्टेप आप सबके लिए नहीं होगी। मैं आपको कुछ बातें उसके बारे में है जो आपको बताना चाहूंगा। दोस्तों जो हमारी अब तक की जो शुरू की जो पहली 3 स्टेप हुई थी, आप अगर किसी धार्मिक अनुष्ठान, होम हवन, पूजा पाठ, मंदिर में अगर शंखनाद करना चाहते हो तो आपको जो शुरू की जो 3 स्टेप है, आप उस प्रकार से शंख ध्वनि कर सकते हैं, बजा सकते हैं और उसी तरह की बजाई जाती है। उसी प्रकार की ध्वनि अक्सर लोग बजाया करते हैं, तो आपको भी उसी प्रकार की शंख ध्वनि उस वक्त बजानी है। और दोस्तों उसके बाद में जो नई नई स्टेप में आपको जो सिखा रहा हूँ, आपको जो आप लोग जो सुन रहे हैं, ये बस एक दोस्तों एक एंटरटेनमेंट के लिए हो सकता है। इसको पूजा पाठ, होम हवन के वक्त ना बजाए। अगर आपको ये स्टेप, इस प्रकार की स्टेप अगर बजानी है तो आप किसी शोभा यात्रा के अंदर आप इस प्रकार की अलग अलग ध्वनि बजा सकते हो। लेकिन धार्मिक अनुष्ठान के वक्त आपको जो शुरू की 3 स्टेप्स है वही आपको बजानी है। दोस्तों मैं जो लोग हमारे पहली वीडियो पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, उन लोगों से कुछ बात करना चाहूंगा दोस्तों कि शंखनाद स्टूडियो का उद्देश्य ही है कि शंख के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी आपको हो, शंख का महत्व, उसके उपयोग, उसके रहस्यों के बारे में आपको पता हो। शंख खरीदने से लेके जो शंख के अंदर से ध्वनि निकालना, अलग अलग प्रकार की, उसके बारे में आपको जानकारी देना, यही हमारा उद्देश्य है। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और दोस्तों देखने के साथ साथ इसे शेयर जरूर कीजिए ताकि ये जानकारी हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सके। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं शंख का महत्व, ये प्लेलिस्ट आपको दे रहा हूँ, आप उसे अवश्य देखिए। इसके अंदर मैंने शंख के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी देने का प्रयास किया है। और एक प्लेलिस्ट है दोस्तों जिसके अंदर शंख ध्वनि है, शंख खरीदने से लेके अब तक की सारी स्टेप में उसके अंदर लिंक कर रहा हूँ, तो आप उसको अवश्य देखिए। और देखने के साथ साथ दोस्तों इसे शेयर जरूर कीजिए ताकि हम ये महत्वपूर्ण जानकारी, नई जो शंख ध्वनि की जो स्टेप्स मैं आपको सिखा रहा हूँ, ये हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सके। दोस्तों एक खुशी की बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मुझे और आराध्या, हम दोनों को शंख के अंदर से विविध प्रकार की ध्वनि निकालना, उसके अंदर से मंत्र उच्चारण करना, एक साथ 2 शंख बजाना, उसके अंदर से विविध प्रकार की ध्वनि और मंत्र उच्चारण करना, इसलिए इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड के अंदर ब्लोइंग कोंच इन टैंडम विथ मंत्रा स्पोकन, ये नया रिकॉर्ड हम दोनों ने इंडिया बुक रिकॉर्ड के अंदर नोंद किया है। तो दोस्तों ये सब आपके प्यार के वजह से और भगवान की कृपा से हुआ है। आगे भी हमें प्यार देते रहिए, हमारी वीडियो देखते रहिए, शेयर करते रहिए। और दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं शंख ध्वनि की अगली स्टेप। अगली स्टेप के अंदर हम शुरू करने से पहले दोस्तों, जो लोग शुरू से हमारी वीडियो देखते आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते आ रहे हैं, उनको बस एक याद दिलाने के लिए हम रिवीजन के तौर के ऊपर इसके पहले जो स्टेप हुई है उसके बारे में हम जानेंगे और उनकी नई स्टेप देखेंगे, ताकि जो पुरानी जो स्टेप है उसकी भी प्रैक्टिस आपकी होती रहे।
तो दोस्तों सबसे पहले हमने देखा था कि शंख को कैसे बजाना है। जो नए लोग हैं उनके लिए बता रहा हूँ कि हम शंखों को कैसे बजाना है, शंख के अंदर से नई ध्वनि कैसे निकालनी है, इसके बारे में मैंने जो पहले एपिसोड बनाए हुए हैं आप उसको देखिए, ताकि आपको शंख बजाना आ जाएगा और आप स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो करते रहिए। और जो हमारी वीडियो शुरू से देखते आ रहे हैं उनके लिए दोस्तों कि हमने देखा शंख के अंदर से पॉज लेना। अब तक आप समझे होंगे दोस्तों कि पॉज कितना महत्वपूर्ण है। हर स्टेप के अंदर पॉज की जरूरत है। तो आपको सबसे पहले पॉज के ऊपर ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना है, ताकि आपको आने वाली स्टेप आसानी से आती रहेंगी। तो दोस्तों पॉज लेना हमने देखा। उसके बाद लंबे ध्वनि के साथ पॉज, लंबे ध्वनि के साथ 2 पॉज, फिर 5 पॉज के साथ लंबा ध्वनि और फिर पॉज। और किस तरह से है, इस तरह से हमने देखा पॉज लेना, इस तरह से पॉज आना चाहिए। फिर लंबे ध्वनि के साथ पॉज है, फिर लंबे ध्वनि के साथ 3 पॉज, फिर 5 पॉज के साथ लंबा ध्वनि, फिर शंखनाद। दोस्तों इस तरह से हमारी ये स्टेप है। इसके बाद हमने देखा तू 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 तू। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि शंख ध्वनि के अंदर जो स्टेप्स है, पुरान जो पहली 3 स्टेप है, आपको धार्मिक अनुष्ठान के वक्त, होम हवन के वक्त, आरती वक्त के वक्त जो आपको शंख बजाना है, बजाना जाता है, बजाया जाना चाहिए, वो इस प्रकार से रहेगा। लंबा ध्वनि पॉज, लंबा ध्वनि के साथ 3 पॉज, 5 पॉज के साथ लंबा ध्वनि, फिर से पॉज। ये 3 प्रकार की शंख ध्वनि आप पूजा पाठ, होम हवन, आरती के वक्त बजा सकते हो। और इसके बाद की जो स्टेप्स है वो आप लोग किसी शोभा यात्रा, स्थिर वादन या एंटरटेनमेंट के हिसाब से आप इसे बजा सकते हो। लेकिन धार्मिक अनुष्ठान के वक्त आपको सिर्फ शुरुआती जो 3 स्टेप है, ये स्टेप आपको बजानी है। और एक स्टेप है जो आप पूजा पाठ, होम हवन के वक्त बजा सकते हो, वो स्टेप मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। तो लेकिन ये 3 स्टेप आपको पूजा पाठ के वक्त बजानी जरूरी है, या फिर इसी तरह की बजाए। और आगे की जो स्टेप है वो इस प्रकार है, तू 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 तू। उसके बाद हमने देखा तू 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 तू। ये स्टेप से। उसके बाद हमने देखा था तू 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 तू। उसके बाद हमने देखा है टाक टटाक टट टाक। उसके बाद दोस्तों अब तक हमने जो देखा वो स्टेप इस प्रकार है। अभी हम जो नई स्टेप सीखने वाले हैं वो इस प्रकार है, तू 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 तू। दोस्तों मेरे हाथों के जो इशारे हैं उसके तरफ आप जरूर ध्यान दिया कीजिए। तू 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 तू, इस तरह से। तो दोस्तों ये स्टेप इस प्रकार है, तू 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 तू, इस तरह।
हमारी नई स्टेप है। आप मेरे इशारों की तरफ देखते हुए प्रैक्टिस कीजिए। बहुत आसान स्टेप मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रहा हूँ उसको अवश्य देखिए और देखने के साथ साथ इसे शेयर जरूर कीजिए, ताकि हम ये महत्वपूर्ण जानकारी हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सके, उनको शंख बजाना सिखा सके। शंख के अंदर से विभिन्न प्रकार की ध्वनि हम उन्हें सिखा सकते हैं। तो दोस्तों इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। ये जो मैं आपको जो अलग अलग प्रकार की ध्वनि सिखा रहा हूँ दोस्तों, ये सब नया है। इसके पहले ये इस तरह की ध्वनि आप में से किसी ने नहीं सुनी है। मैं नई नई ध्वनि सिखाता रहा हूँ, आगे भी आपको सिखाता रहूंगा। बहुत सारी अलग अलग प्रकार की हम शंख ध्वनि निकाल सकते हैं। दोस्तों ये नई जानकारी है, इस तरह से अब तक किसी ने नहीं ट्राई किया है। ये पूरी तरह से नया है। दोस्तों 3 प्रकार की शंख ध्वनि हम अक्सर सुनते आ रहे हैं। नया सीखने का है, लोगों के सामने, अपने समाज के सामने कुछ नया दिखाना है। तो दोस्तों इस तरह की शंख ध्वनि आप हमारे चैनल के ऊपर से हमारे वीडियो देख के आप सीख सकते हैं। दोस्तों और एक गुजारिश आपको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा दोस्तों कि ये एक एंटरटेनमेंट के हिसाब से आप इसे देख सकते हैं, बजा सकते हैं, लेकिन किसी भी धार्मिक अनुष्ठान के वक्त जहाँ आरती होम हो रहा हो, अभिषेक हो रहा हो, उस जगह पे इस तरह की शंख ध्वनि आप नहीं बजा सकते। आपको जिस तरह से मैंने आपको बताया कि शुरुआती जो पहले 3 स्टेप है, ये 3 स्टेप और ये वाली जो स्टेप है जिसे हम तुतारी बोलते हैं, तुतारी स्टेप, ये स्टेप आप 4 प्रकार की तुतारी आप बजा सकते हैं। लेकिन जो बीच में हमारी 4थी 5वीं स्टेप हुई है वो आप इसे नहीं बजाइए। आप इसको शोभा यात्रा में या किसी कार्यक्रम के अंदर स्थिर वादन के वक्त आप बजा सकते हैं। तो दोस्तों इससे अधिक अच्छी जानकारी पाने के लिए, नई नई धुन सीखने के लिए, सुनने के लिए शंखनाद स्टूडियो से जुड़े रहिए। जय श्री राम।